है और वो बन रहा है उसके अंदर से कूलर बाहर नहीं आ रहा जी, बाहर नहीं आ रहा। अभी देखें खींचते हैं। माशाल्लाह जी क्या मौसम है। कल बड़ी गर्मी थी, मौसम बड़ा बेहतरीन हुआ है। अभी जा रहे हैं वर्कशॉप। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों आज की जो वीडियो है वो टोयोटा प्रियस के ऊपर है। वो ये है कि अगर आप अच्छा पार्ट यूज़ नहीं करेंगे तो बहुत सारे मसले आते हैं। इस गाड़ी का इशू ये है, अच्छा कूलेंट डला हुआ नहीं है और भी इसके अंदर काफ़ी सारे इशू हैं और इस सारे इशूज़ कूलेंट की वजह से भी आए हैं और पार्ट अच्छा चेंज ना करने की वजह से भी आए हैं। गाड़ी हीटअप हो रही है, गाड़ी अपने बाद से आ रही थी, रास्ते में हीटअप हो गई है, फिर दोबारा बड़ी मुश्किल से वो हमारी वर्कशॉप लेके आए आस्ता आस्ता। तो आज हमने उसको चेक किया है, तो जो फॉल्ट निकला है आपसे शेयर करते हैं। तो देखिए वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको आज वीडियो मिलती रहे। देखिए वीडियो। ये जी टोयोटा प्रियस हाइब्रिड 1.8 इसका इंजन है और ये गाड़ी टेम्परेचर लेने के बाद ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। और हमने जब इसको स्कैन किया है तो कोड दिया था इसने इंजन कूलेंट पंप का, उसके अंदर इसका इशू आ रहा था, वो हम चेक कर लेंगे। और ये गाड़ी अच्छी खासी मिस फायर भी कर रही है, झटके भी मार रही है और बार बार ये बंद भी हो रही है। इस तरह के ये मसले कर रही है और गाड़ी वालों ने इसके अंदर वाटर पंप ऑलरेडी 2 दफ़ा चेंज कर चुके हैं। और ये नहीं है कि वाटर पंप वो चेंज कर रहे हैं तो वो कूलेंट यूज़ नहीं कर रहे, वो कूलेंट यूज़ कर रहे हैं और उसके बावजूद वाटर पंप जो है वो ख़राब हो रहे हैं। जो कूलेंट यूज़ कर रहे हैं वही मैं आपको शेयर करता हूँ, और ये वाला जो कूलेंट है वो यूज़ कर रहे हैं। गाड़ी वाले ने ये कूलेंट यूज़ किया है, गाड़ी अपने पास सही है, उन्होंने अपने पास से ये कूलेंट लिया है। इस तरह के मेरे पास काफ़ी केस आ चुके हैं जिसमें ये कूलेंट यूज़ हुआ है और मसले आए हैं। तो लिहाजा हमेशा जो है अच्छी चीज़ यूज़ करें। टोयोटा का अपना ओरिजिनल ले लें या एसन का ले लें तो बेहतर है, होंडा का ओरिजिनल ले लें, सुजुकी का ओरिजिनल ले लें, हर चीज़ आपको ओरिजिनल मिल जाती है। अदरवाइज़ आप सस्ते के चक्कर में कुछ चीज़ लेते हैं तो वो ज़्यादा नुकसान देती है। तो ज़्यादा बेहतर है कि आप ओरिजिनल चीज़ यूज़ करें, तो वो गाड़ी के लिए बेहतर होती है। ये इन्होंने दूसरा कूलेंट पंप चेंज किया है, इसे कोई इन्होंने चेंज कराई हैं। अब ये 2 चाइना की इन्होंने चेंज कराई हैं, ये ख़राब हैं, तो अच्छी क्वालिटी की ये कोयलें भी नहीं है, ये भी चेंज करनी पड़ेंगी। उन्होंने ट्यूनिंग सारी कराई हुई है, कैटलाटिक ये सब कुछ उन्होंने कराया हुआ है। अहमदाबाद से ये गाड़ी यहाँ आई है और इंजन कोयल की भी ये गाड़ी कोड दे रही है कि इंजन कोयल इसकी ख़राब है, वो भी चेंज करनी पड़ेगी। इसका वाटर पम्प जो है उसको बाहर निकालते हैं, वो चेक करते हैं उसकी क्या सूरत हाल है। गाड़ी जो है वो बार बार बंद हो रही है, इतनी हीटअप हो रही है, बार बार बंद हो रही है क्योंकि वाटर पंप जो है वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा। गाड़ी वाला कहते हैं नया लगाया हुआ है। खोलते हैं इसको, बाहर निकालते हैं, देखते हैं इसकी क्या पोजीशन है। इतना टाइट है, बहुत टाइट है, वो बड़ी मुश्किल से खुला है वो वाला। हाँ ना कितना टेम्परेचर गाड़ी के कैसे उबर रहा है, हमने खोला है और उबर रहा है उसके अंदर से कूलेंट। सर ये जो कूलेंट है ना ये सही नहीं है हाइब्रिड गाड़ी के लिए। टोयोटा का ओरिजिनल यहाँ से यूज़ करें। ये टाइट थे इसके काबले, खुल भी नहीं रहा था, मुश्किल से खोला है, ये बाहर आ गया। बहुत गर्म है, पानी फेंका है फिर भी थोड़ा मालूम। ये देख रहे घूम रहा है, चल रहा है, मगर ये इसकी स्पीड नहीं है क्योंकि ये मेड इन चाइना है। देख रहे हैं ये पूरे का पूरा। इसके टेम्परेचर के साथ आरपीएम बढ़ने ज़रूरी है। अब ये गाड़ी का 98 टेम्परेचर जा रहा था मगर इसकी जो स्पीड थी वो 2000 थी, उससे भी बड़े कम। तो जब ये टेम्परेचर बढ़ता है इसका इंजन का तो साथ साथ वाटर पंप के जो ये रूटर है इसका भी आरपीएम बढ़ता है और मैं आपको बताऊँगा वीडियो में लाजमी। तो इस तरह का चाइना का मत यूज़ करें, ये ठीक है जी। ग्रिप इसका ग्रिप ठीक है, देखिए। चलो इसको बंद करो, करेंगे ना। देख रहे हैं ये हाई छोटा, पावर ही नहीं इसकी। हाँ देख रहे हैं कितना गैप है इसके अंदर, ये गैप है, ये प्रॉपर है ही नहीं। अरे है बिल्कुल नया, देख रहे हैं आप, ये बिल्कुल नया है यार, पंप तो ख़राब ही नहीं है। तो ये चीज़ें जो है ना आज मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जो इनके अंदर इशू होते हैं। अब यहाँ पे ये ब्रांड न्यू है हर तरफ से, और देखें कूलेंट भी जो है ना अजीब ही है,
अजीब कूलेंट है। तो दादा ये हम मुकम्मल इसके चेंज करें, जापानी गाड़ी है, जापानी चीज़ यूज़ करें। खींचता नहीं है जैसे वो कहते हैं, ये देखिए ये मैंने पकड़ा हुआ यहाँ पे, कोई इस तरह खिंचाव नहीं है। वही खींचेगा। हाँ चेक कराओ कि वो सही नहीं है ना, ख़राब हो गया। चाइना का है ना, कुछ ऐसा चला है बस। चलो ठीक है, बाहर नहीं आ रहा। जी बाहर नहीं आ रहा है, देखिए खींचता है, वो नहीं खींचता। दोबारा चेक कर, फ्री है। जी ये देखिए मैंने पकड़ा हुआ है, वो पकड़ने नहीं देता, निकल नहीं रहा। अब यहाँ पे हाँ ओके। आपने देखा कितना फ़र्क है जापानी चीज़ में और चाइना की चीज़ में। यहाँ पे दोनों चीज़ें लगेंगी ओरिजिनल, जापानी लगेगा वाटर, इलेक्ट्रिक वाटर पंप, कूलेंट अच्छा डलेगा, और ये गाड़ी दोबारा मसला नहीं करेगी। और जो इसकी इंजन कोयल हैं वो भी चारों के चारों इसकी रहनी चाहिए ओरिजिनल, ताकि उनके अंदर भी इशू ना आए। तो यहाँ पे हम चीज़ अच्छी डालेंगे तो गाड़ी लॉन्ग लाइफ रहेगी। चाइना की वक्ती तौर तो चलती है, बाद में तंग करती है। थोड़ा सा ख़र्चा बचाते हैं, बाद में बड़ा मसला बनता है। आज ये भाई आए हैं, काम इसका हो रहा है, तो हम इसकी एक एक चीज़ ओरिजिनल चीज़ चेंज कर रहे हैं। ये मेरी बात याद रखें, ओरिजिनल थोड़ा महंगा होता है मगर लॉन्ग लाइफ होता है, और बहुत ही लॉन्ग लाइफ होता है। मतलब आपको रास्ते में कोई इशू वगैरह नहीं आता। यहाँ पे अगर खुदा न खास्ता हाइब्रिड गाड़ी ना होती तो ये गाड़ी रास्ते में खड़ी होती, वर्कशॉप ना पहुँचती, क्योंकि हाइब्रिड गाड़ी जो होती है वो कभी इंजन पे आती है, कभी बैटरी पे आती है, जिससे इंजन को थोड़ा सा आसरा मिल जाता है, थोड़ा सा सहारा मिल जाता है ठंडा होने का, तो वो चलता है। तो थर्मस से वाल हमने इसका बाहर निकाला चेक करने के लिए, ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ओके, इस को कोई इशू नहीं है। इसी को दोबारा हम फिट करेंगे, ये बिल्कुल ठीक है। ले गाड़ी ले गाड़ी जी, आगे क्या कर रहे हैं? ओके लग गया, फिट हो गई, बेहतरीन। आप सारी फिटिंग इसकी करो मुकम्मल, एयर इनटेक अच्छी तरीके से। अब यहाँ पे जब फिटिंग करनी है ना एयर इनटेक वगैरह की, तो आपने सही करनी है ताकि किसी लीकेज ना हो, एयर लीक ना हो, और प्रॉपर ग्रिप वगैरह सारे हैं, ठीक है ना? ठीक है। फिटिंग करो सारी। जब गाड़ी हो जाती है, हो जाती है ना, फिर आपको गाड़ी लगानी पड़ती है। हाँ जर्मन इंजन को बनाना चाहिए, उसके होता है आपको फिर अच्छी मिलती होती है, बड़ी इशू होता है कि आपको फाड़ कम करते हैं, ये आप सभी को कभी जाकर लगा रहता है, तो उसके साथ लगनी है। एक तो काबले सही टाइट करने हैं, फिर जो ग्रिप हैं इसकी वायरिंग की सही लगाने हैं, ग्रिप टू ग्रिप सारे मुकम्मल, ताकि कोई और इशू ना आए। आपने इसका कूलेंट चेंज किया है, हमें किया है टोयोटा का, इसका ओरिजिनल इंजन कूलेंट हमने चेंज किया है, इसका हाइब्रिड का भी चेंज कर दिया हमने, और इंजन का भी हमने चेंज कर दिया है। गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है और इंजन साइन इसका आ रहा है, क्योंकि हमने इसके कोड क्लियर नहीं किए थे। दोबारा करते हैं स्कैन, दोबारा स्कैन किया है तो ये कोड दे रही है इंजन कूलेंट पम्प का। ये हम कर लेंगे क्लियर ताकि इंजन साइन ऑफ हो जाए। उसके बाद हम वाटर पम्प को चेक कर लेंगे स्कैनर के ज़रिए कि वो किस तरह काम कर रहा है, वाल कब खुल रहा है, थर्मोस से वाल कब खुल रहा है, रेडिएटर फ़ैन कब चल रहा है, पूरी डिटेल हम इसकी चेक कर लेंगे स्कैनर के ज़रिए। इस तरीके से आप चेक करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा स्कैनर पे, बहुत इजी होता है ये। अब हम सारे कोड कर दिए क्लियर, तो इंजन साइन इसका ऑफ हो गया है। चलो उसको बाद देखेंगे। अच्छा जी, करते हैं मेंटेनेंस बोर्ड पे। ये आ गई मेंटेनेंस बोर्ड पे, इंजन हो गया स्टार्ट। ये जो ओके है तो चेक कर रहे हैं, और वाटर पंप को चेक करना बहुत ज़रूरी है।
कोई मिसफायर नहीं है, और जो टारगेट है वो 23 है, और जो स्पीड इसकी आ रही है पंप की वो आ रही है 27, और ये इसका इंजन आरपीएम है और टाइम इतना हुआ है। और इंजन कूलर क्यों नहीं तुमने शेयर किया? अभी जो टेम्परेचर है 78 है। जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा आरपीएम बढ़ेगा यहाँ से। जो इसका ऑक्सीजन है वो भी एक्टिव उसका हो गया है, और इस टाइम जो है जी फैन ऑफ है, टेम्परेचर 86 हो गया है। तो मुझे वाल खुला है जी खुल गया। कोई मिसफायर नहीं है। नहीं 26 23 ओके बड़े ना 91 डिग्री। हो गया। तो दोनों पैप गर्म हो गए हैं, ये वाला भी गर्म हो गया। बस ठीक है। ये भी तो हो गया। और फैन चेक करना ठीक है। ठीक है। ये जी माशाल्लाह सब चीज़ ठीक है, गाड़ी बिल्कुल तैयार हो गई है, मुकम्मल हो गई है। वाटर पंप की जो स्पीड है मैंने दिखा दिया आपको, थर्मोस्टेट वार टाइम पे खुल गया, कूलेंट दोनों बराबर हैं। अब गाड़ी की ट्राई ले लेते हैं। जी स्कीम 3 का आ गया था बस, कोई एरर नहीं है, बिल्कुल ओके। इस टाइम यहाँ से मुड़ते हैं जी वापस वर्कशॉप। ले जी आगे वर्कशॉप, दोबारा स्कैन कर लेते हैं और चेक करते हैं इसको। अभी कोई एरर नहीं है। ये वापस ही पे आके पूरा ओके, एसी ऑन है, फैन चल रहे हैं, एसी भी लीकेज नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अब स्कैन कर लेते हैं, कोई कोड नहीं। आपने देखा मुकम्मल गाड़ी को ड्राइव किया, टेस्ट किया, चेक किया और ओरिजिनल पार्ट का यूज़ किया। इस तरीके से अगर आप काम करेंगे तो ख़राबी नहीं आएगी, गाड़ी लॉन्ग लाइफ चलेगी। तो माशाल्लाह गाड़ी अपने पास पहुंच गई है, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल ओके है। हमने इसका काम किए हुए 3-4 दिन हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, गाड़ी में कोई फॉल्ट नहीं है, बिल्कुल ठीक है। तो काम मुकम्मल हो गया। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज़ पार्ट टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें, तो हम याद रखें। अल्लाह हाफिज़।